कॉमेडियन कपिल शर्मा से हुए झगड़े के बाद सुनील ग्रोवर ने द कपिल शर्मा शो से दूरी बनाई हुई है। पिछले 2 हफ्तों से चल रहे विवाद का सबसे बुरा असर शो की लोकप्रियता पर पड़ा है। सुनील के अलावा शो के कलाकार अली असगर, चंदन प्रभाकर और सुगंधा मिश्रा ने भी शो का विरोध किया। सोनी चैनल ने सुनील की जगह दूसरे कलाकार का ऐलान कर दिया है। कपिल के शो में पुरानी टीम से केवल कीकू शारदा हैं। सोनी चैनल ने नए कलाकार की जानकारी ट्वीट करके देते हुए लिखा, जल्द ही इस शो से एक नया कलाकार जुड़ने वाला है। इस शो में जल्द ही दिग्गज कॉमेडियन जॉनी लीवर की बेटी जेमी लीवर नजर आने वाली हैं। कपिल के शो की शूटिंग पर जेमी लीवर भी मौजूद थीं और उन्होंने इस शो के लिए शूटिंग की है। जेमी जल्द ही सोनी चैनल के नए शो सबसे बड़ा कलाकार को होस्ट करते हुए भी नजर आने वाली हैं।